सो हाय गाइस, दिस इज विनीत। यू आर वाचिंग टेकजॉन अभी यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज मैं अपने इस वीडियो के अंदर आप लोगों को फोल्डेबल हेयर ड्रायर की अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाला हूँ। मैंने इसको स्नैपडील से 250 रुपये में परचेज़ किया है, तो इस वीडियो के अंदर इसी की अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। उसके पहले आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ में ले नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा लें, ताकि ऐसे नए व टेक्नोलॉजी से जुड़े वीडियो की नोटिफिकेशन मिस न कर पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों, ये रही हमारी हेयर ड्रायर मशीन, जो कि नोवा कंपनी की है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी क्वालिटी के साथ है, और यहाँ पर इसकी सारी डिटेल दी गई है। टाइप नोवा 1290, और इसमें पावर 1000 वाट की लगती है, और वोल्टेज में इसमें एसी करंट 220 वोल्ट है। और इसकी साइज यहाँ पर दी हुई है, यहाँ पर वार्निंग भी लिखी गई है, और यहाँ पर इसका लिखा गया है 60 सेल्सियस स्टैंडर्ड कांस्टेंट टेम्परेचर। इसका टेम्परेचर जो है 60 सेल्सियस है। तो चलिए अब मैं इसको निकाल कर दिखा देता हूँ आपको यह मशीन कैसी है। ये इस बॉक्स को कर देते हैं बगल में। और दोस्तों, ये रही हमारी हेयर ड्राई मशीन, जो कि फोल्डेबल भी है। आप इसको यहाँ से जो है ऐसे ऊपर उठा सकते हैं, और यहाँ पर ऑन ऑफ का स्विच दिया हुआ है, आप देख सकते हैं इसको। दोस्तों, यह मशीन जो है 250 रुपये में स्नैपडील पर मिली थी। तो चलिए अब हम इसका टेस्ट करके आपको दिखा देते हैं चल रहा है कि नहीं। दोस्तों, ये रही हमारी मशीन। मैंने इसको लाइट से कनेक्ट कर दिया है। ये देखिए अभी चल रही है, इसमें गर्म हवा आ रही है। तो चलिए इसे मार के चेक करते हैं। दोस्तों, मशीन बहुत ही अच्छा काम कर रही है और बहुत ही गर्म हवा दे रही है। दोस्तों, मशीन बहुत ही अच्छा काम कर रही है। मैंने इसको चला के भी देख लिया, इसमें काफ़ी गर्म हवा निकलती है। मेरा तो एकदम सिर ही जल गया थोड़ा थोड़ा। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। और इस मशीन को यदि आप परचेज़ करना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मैं मिलता हूँ अपने नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।